यहाँ का भेड़िया है, भेड़िया ये खतरनाक है। आसपास के जितने भी यहाँ के जानवर है सब जानवर इससे डरते हो। ये कोई आसपास कुत्ता भी नहीं भटकता। ये अपना वो कुत्ता पता नहीं समझता कि नहीं समझता, लेकिन आसपास यहाँ कोई जानवर नहीं इसके टिकता। शानदार है इसकी, देखो इसकी कितनी हाइट है। और यहाँ जंगल में खरगोशों के पीछे थोड़ी देर बाद भागेगा, आपको दिखाएंगे किस प्रकार ये शिकार करता है। ये लुक कितना अट्रैक्टिव है। इसको मैंने ट्रेन किया हुआ है पूरा। एलेक्स बस इसका मूड